खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा हो रही है तो ये सिर्फ नॉर्मल सी खांसी सर्दी जुकाम नहीं है। ये हो सकता है आपके बड़ी प्रॉब्लम का साइन। लंबी खांसी लंग्स फेलियर, अस्थमा, एलर्जी, इन्फेक्शन का बहुत बड़ा साइन है और अगर इसे टाइम पे ट्रीटमेंट ना किया गया तो ये आने वाले समय में बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। इसे ठीक करने के लिए एंटी एलर्जिक मेडिसिन, फुल स्मोक और इन्हेलर का यूज करें। इसे ठीक करने के लिए होम रेमेडी के रूप में आप अदरक और शहद का मिक्स करके उसे पी सकते हैं। सेकंड, तुलसी वाली चाय इसमें बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। आप चाहें तो गर्म पानी भी पी सकते हैं। इन सब चीज़ों को अप्लाई करें और रिजल्ट देखें। ऐसे ही मोर कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।